من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ سبھی کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے اور جس پر اللہ تبارک و تعالی نے دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کی کامیابی کی ضمانت عطا فرمائی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کا پیغام دین اسلام ہم اور آپ تک پہنچایا تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کریں اللہ تعالی کے حکم کے مطابق کریں اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر کریں اور دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر اللہ تبارک و تعالی کی ملنے والی ضمانتوں کے مستحق بن جائیں اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک کامیاب اور محبوب بن جائیں۔ حاضرین جمعہ، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ جن ایام سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں یہ حج کے ایام ہیں۔ لوگ دنیا کے مختلف علاقوں سے مکہ مکرمہ کا رخ کر رہے ہیں،
حج کا معنی ہوتا ہے قصد کرنا ارادہ کرنا دنیا کے ہر کونے ہر خطے سے مسلمان ایمان والے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر کا کعبۃ اللہ کا ارادہ کر کے سفر کر کے جا رہے ہیں جہاں تک سفر کر کے جانے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادت قرار دیا حج بیت اللہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک رکن قرار دیا جس بندے کے پاس استطاعت ہو اس بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ حج بیت اللہ کے ارادے سے کعبۃ اللہ تک مسجد حرام تک مکہ مکرمہ تک سفر کر کے جائے اور جا کر وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو انجام دے کر واپس لوٹ آئے یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے اس میں سب سے پہلے تو ایک ہے جسے ہم کعبۃ اللہ کہتے ہیں وہ کعبہ جو مربع شکل میں عام طور پر ہم اور آپ تصویروں میں دیکھتے ہیں یا اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھنا نصیب ہو تو دیکھتے ہیں اسی کے ساتھ اطراف و اکناف مطاف اور پوری عمارت ہے جسے مسجد حرام کہا جاتا ہے جب مسجد حرام کہا جائے تو کعبۃ اللہ بھی اس میں شامل ہے اطراف و اکناف کی مسجد بھی شامل ہے اس کے اطراف اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ مکرمہ کو حرم قرار دیا ہے حرمت والا شہر قرار دیا ہے حدود حرم بھی متعین ہیں اس کی کچھ اللہ تعالیٰ نے حد رکھی ہے شہر کے اندر حدود حرم ہیں اور اب تو موجودہ دور میں مکہ مکرمہ کی آبادی ان حدود سے بھی بہت آگے نکل چکی حاضرین گرامی قدر ان میں سے جو کعبۃ اللہ ہے جو کعبہ ہے یہ کعبہ اصل میں وہ گھر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے مقصد سے تعمیر کیا گیا قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اسے ان اول بیت وضع للناس کہا یہ سب سے پہلا گھر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے تعمیر کیا گیا اب عبادت وہاں بھی ہوتی ہے اس کے اطراف بھی ہوتی وہ سارا کا سارا اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے لیکن جو اصل کعبہ ہے اصل جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے یہ سب سے پہلا گھر ہے جو اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعمیر کروایا تعمیر کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا آج کی اس خطبہ جمعہ میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے کچھ بنیادی باتیں اس کعبۃ اللہ کی تعمیر سے متعلق آپ کے سامنے ذکر کر دوں اور پھر اس کے بعد اخیر میں اس کعبۃ اللہ کے حوالے سے ایک بڑا اہم پیغام آپ حضرات و خواتین کے سامنے رکھوں حاضرین گرامی قرآن مجید کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین یہ سب سے پہلا گھر ہے جو زمین پہ لوگوں کے لیے تعمیر کیا گیا یعنی لوگ وہاں آئیں عبادت کریں اس کی طرف رخ کریں اور عبادت کریں اس مقصد سے تعمیر ہونے والا یہ سب سے پہلا گھر ہے اس کا کیا مطلب ہے مفسرین کرام نے اس کے کئی مطلب بیان کیے جو لوگوں کے اندر بھی بہت زیادہ مشہور ہیں لیکن ان میں بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو مستند نہیں معتبر نہیں اپنے ساتھ کوئی واضح دلیل نہیں رکھتی آج سب سے پہلے ہم یہی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اسے سب سے پہلا گھر کہا گیا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے ایک مطلب بعض مفسرین نے نقل کیا آپ اگر کتب تفسیر میں دیکھیں تو بعض مفسرین نے یہ مطلب نقل کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے زمین کو جب بسانے کا ارادہ کیا تو کعبۃ اللہ کو اللہ تعالیٰ نے بسایا اور کعبۃ اللہ کے نیچے سے اللہ تعالیٰ نے پھر ساری زمین کو پھیلایا یوں سمجھیے کہ یہ کعبۃ اللہ زمین کا مرکز رہا یہاں سے زمین پھر پھیلائی گئی ہے لیکن یاد رکھیں اس بات کے لیے اقوال تو موجود ہیں لیکن کوئی مستند معتبر کوئی دلیل آپ کو نہیں ملے گی جو یہ بتائے کہ واقعتاً ایسے ہی ہوا ہے کہ پہلے کعبۃ اللہ بسا پھر اس کے بعد زمین پھیلائی گئی ہو اس کا کوئی مستند ثبوت آپ کو نہیں ملے گا دوسری بات بڑی مشہور ہے اور وہ بات یہ ہے کہ اس کی تعمیر فرشتوں نے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے آسمان پر بیت معمور تعمیر کیا وہ فرشتوں کا کعبہ ہے یا فرشتوں کا مرکز ہے
तो कहा सबसे पहले अल्लाह ने बैत मामूर को आसमान में तामीर किया और उसके बाद जमीन में रहने वाले फरिश्तों को अल्लाह ने जमीन में काबा तामीर करने का हुक्म दिया, जो कि जमीन बनाने के बाद है। हत्ता के बाद रिवायतों में यह बात आई कि अल्लाह ताला ने हजरत आदम की तखलीक से 2000 साल पहले यह हुक्म दिया था कि जमीन में काबतुल्लाह तामीर किया जाए। वह काबतुल्लाह तामीर भी हुआ और उसके बाद फरिश्ते 2000 साल तक जमीन में काबतुल्लाह में इबादत करते रहे। फिर हजरत आदम को जमीन पे भेजे जाने के बाद यह काबा गोया हजरत आदम और उनकी औलाद के हवाले कर दिया गया। ये बातें भी मुफस्सिरीन ने नकल की हैं, लेकिन मुहक्किक अहले इल्म ने जिक्र किया है, इस बात का भी कोई तारीखी तौर पर शरई तौर पे सबूत नहीं है कि फरिश्तों ने वाकई इसकी ताबीर की। एक तीसरी बात मशहूर है और ज्यादा मशहूर है, वो ये है कि काबतुल्लाह की तामीर हजरत आदम अलैहि सलातु वस्सलाम ने की। आदम अलैहि सलातु वस्सलाम ने तामीर की और इसकी तामीर में हजरत हव्वा ने भी साथ दिया, फरिश्तों ने भी मदद की। ये बात भी बहुत मशहूर है, इसीलिए लोग ये बात कहते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहि सलातु वस्सलाम जब आए तो हजरत इब्राहिम ने काबे को उन्हीं बुनियादों पर तामीर किया जो बुनियादें हजरत आदम ने कायम की थी। लेकिन अहले इल्म में से मुहक्किकीन ने बात लिखी है कि इस बात का भी कोई सबूत नहीं है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर की हो। मुहक्किकीन में से मुआसिर उलमा में से शेख इब्ने बाज रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले पे जब गुफ्तगू की, कुरान मजीद की आयत के वइज यरफउ इब्राहिमुल कवाइद मिनल बैत व इस्माईल, इस आयत की रोशनी में का ज्यादा सही मसला यह है कि काबतुल्लाह की तामीर सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल ने की। इनसे पहले काबतुल्लाह का वजूद नहीं था, इनसे पहले काबतुल्लाह की तामीर ही भी हो इसका कोई वाज़े सबूत नहीं। हाँ, कुछ इसराइली रिवायात हैं जो मुस्तनद और मोतबर नहीं, कुछ अकवाल हैं जिनके पीछे कोई दलील नहीं है। अगर कुरान की आयत की रोशनी में देखें पता यह चलता है कि सबसे पहले काबतुल्लाह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। शेख इब्ने बाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले पे गुफ्तगू करते हुए लिखा है कि आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से हजरत इब्राहिम का जमाना आने तक पूरी दुनिया में कहीं भी कोई एक मरकज अल्लाह ने ऐसे नहीं रखा कि सारी दुनिया के लोग एक साथ उसकी तरफ रुख कर लें। का इस वजह से भी कि उसकी जरूरत भी नहीं थी, क्यों? हर नबी अपनी कौम में भेजे जाते थे, उस नबी का अपना इलाका अपनी कौम बड़ा महदूद इलाका था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और आपके बाद जो आपकी नस्ल चली उन्हीं में अल्लाह के नबी आए जिनके दीन को अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया के लिए दीन बनाया, अल्लाह ने हजरत इब्राहिम के जरिए उसका आगाज किया, तो अल्लाह ताला ने काबतुल्लाह की तामीर करवाई। लिहाजा सही बात यह है कि काबतुल्लाह की तामीर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की, और ऐसा घर जो अल्लाह ताला की इबादत के लिए सारी दुनिया के लोग जिसकी तरफ मुतवज्जे हो जाएं, ऐसा सबसे पहला घर इबादत का वो काबतुल्लाह है। वरना इससे पहले इबादत गाहें लोगों की अपनी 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 कौमों में अपनी अपनी बस्तियों में कायम थी, मौजूद थी। काबतुल्लाह हजरत इब्राहिम के जमाने में बना और सबसे पहली बार अल्लाह तबारक व तआला ने सारी दुनिया का मरकज बनाकर काबतुल्लाह की तामीर का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। इस बात की ताईद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि कुरान की इस आयत से होती, वइज यरफउ इब्राहिम अल-क़वाइद मिन अल-बैत व इस्माईल। हजरत इब्राहिम और इस्माईल ने काबतुल्लाह की बुनियाद दो से शुरुआत की। ऐसा नहीं है कि बुनियादें पहले से कायम थी जिस पे काबतुल्लाह को तामीर किया गया हो। और मजीद इसकी ताईद सही है इनमें हजरत अबू दर गिफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस से होती है। हजरत अबू दर गिफारी कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अल्लाह के नबी सबसे पहले जमीन में तामीर होने वाली मस्जिद कौन सी है? अल्लाह के नबी ने कहा मस्जिदुल हराम, मस्जिद हराम सबसे पहली मस्जिद है। अल्लाह के नबी से पूछा गया फिर उसके बाद, अल्लाह के नबी ने कहा मस्जिद अक्सा है। पूछा गया अल्लाह के नबी इन दोनों के दरमियान कितने साल का फर्क था? अल्लाह के नबी ने कहा 40 साल का सिर्फ फर्क था। काबतुल्लाह की तामीर और मस्जिद अक्सा की तामीर में 40 साल का फर्क था। इस हदीस की रोशनी में अहले इल्म ने यह बात लिखी है, काबतुल्लाह की तामीर के बाद
جہاں تک مسجد اقصی کی تعمیر ہے, مسجد اقصی جو فلسطین میں ہے اور جہاں آج بھی آپ جانتے حالات بگڑے ہوئے ہیں, آپ جانتے ہیں اس مسجد اقصی کی تعمیر حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کی. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب اسرائیل, انہی کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جائے. اسرائیل کے معنی عبداللہ کے ہوتے ہیں, اللہ کے بندے. حضرت یعقوب نے بیت المقدس کی تعمیر کی, مسجد اقصی کی تعمیر کی. حضرت ابراہیم کے یہ پوتے حضرت ابراہیم کے فرزند اسحاق ہیں, اسحاق کے پوتے حضرت یعقوب ہیں. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے 40 سال کے بعد مسجد اقصی کی تعمیر کی. اور پھر اس کے بعد حضرت یعقوب کی نسل ہی میں سے بعد کے دور میں حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور انہوں نے اس مسجد کی توسیع کی, اس مسجد کو پھر سے عالی شان انداز میں تعمیر کیا. اور آج جسے قبۃ الصخرہ کہا جاتا ہے وہ حضرت سلیمان کی طرف منسوب ہے کہ حضرت سلیمان نے یہاں پہلے پہل تعمیر کی تھی. سچ یہ کہ حضرت سلیمان نے نہیں, حضرت یعقوب نے مسجد اقصی کی تعمیر کی. حاضرین گرامی, ان دونوں کے درمیان 40 سال کی مسافت والی بات بھی سمجھ میں آتی ہے. دادا حضرت ابراہیم نے مسجد حرام کی تعمیر کی اور پوتے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد اقصی تعمیر کی, اور ان دونوں کے درمیان 40 سال کا فاصلہ تھا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح اور سری حدیث ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر حضرت ابراہیم کے زمانے میں ہوئی. اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب گھر تعمیر کرنے کا حکم دیا, آپ کو معلوم ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے یہ حکم دیا تھا کہ اپنی بیوی ہاجر اور اپنے بیٹے اسماعیل کو بے آب و گیا, ایک ایسی سرزمین صحرا, نہ جینے کا سامان جہاں نظر آتا ہے, نہ کوئی نئی کوئی آسرا, ایسی جگہ چھوڑ آنے کا حکم دیا. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسی مقام پر کعبۃ اللہ تعمیر کرنے کا بعد میں حکم دیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا, سورہ حج میں آپ پڑھیں, وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ اللہ تشرک بھی شیئا وطاہر بیتی للطائفین. جب اللہ نے یہ آیت کریمہ اللہ کے نبی پہ اتاری, مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم کو جب کعبۃ اللہ کی تعمیر کا حکم دیا, جب اللہ تعالیٰ کی طرح اللہ نے حکم دیا, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ تعمیر کے بعد تم آواز لگاؤ, تم آواز دو کہ لوگوں اللہ تعالیٰ کے گھر کا حج کرو, اللہ تعالیٰ کے گھر کی عبادت کے لیے چل کر آؤ. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, اے اللہ تعالیٰ میں آواز دوں گا تو کہاں تک لوگوں تک آواز پہنچے گی؟ اللہ نے کہا, ابراہیم آپ آواز دیجئے, اس کو پہنچانے کی ذمہ داری ہماری ہے. بعض مفسرین نے اس کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حکم سے وہ آواز دی, اور آج اللہ تبارک و تعالی وہی شوق ایک مومن کے دل میں پیدا کرتا ہے, وہ ابراہیم کی آواز کو ہر مومن کے دل پہ دستک بنا دیتا ہے. اور پھر اللہ تعالی جس کے لیے اسباب مہیا کرتا ہے وہ لبیک کہتا ہوا جاتا ہے, اور لبیک کا معنی ہی ہوتا ہے اے اللہ تعالی تیرے حکم سے تیرے نبی نے آواز دی تھی, تیری آواز تیری دعوت مجھ تک پہنچی تھی, میں حاضر ہوں, لبیک اللہم لبیک, اے اللہ تعالی تیرے حکم کے مطابق عبادت کرنے کے لیے میں حاضر ہوں. حاضرین گرامی, یہی وہ کعبۃ اللہ ہے جہاں اللہ کی عبادت کے مقصد, اللہ تعالیٰ کی عبادت کی نیت سے ہم اور آپ یہاں سے حج کرنے کے لیے جاتے ہیں, عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں, مسجد حرام کی زیارت کے لیے جاتے ہیں. یہ کعبۃ اللہ ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مبارک بنایا, لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم, اللہ نے اس میں نشانیاں رکھیں, زمزم کو اللہ نے نشانی بنایا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشاعر جتنے وہاں رکھے ہیں سب کو اللہ تعالیٰ نے نشانیاں بنائی جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کی علامت ہیں, بندگی کرنے والوں کی علامت ہیں کہ بندگی کرنے پہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کیسے نوازا تھا. اس میں سے خاص طور پہ مقام ابراہیم بھی ہے جس پتھر پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہو کر کعبۃ اللہ کی دیوار اونچی کر رہے تھے, اللہ نے مقام ابراہیم کو بھی ایک علامت کے طور پہ باقی رکھا. اور اللہ نے کعبۃ اللہ کو ایک تو امن و امان کی جگہ بنایا, اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کا حج فرض کیا. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. حاضرین گرامی, یہ کعبۃ اللہ کی پہلی تعمیر
जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की। तारीख में बहुत सारी बातें मशहूर हैं काबतुल्लाह के बारे में, लेकिन वो बातें साबित नहीं हैं। जैसे एक बात बड़ी मशहूर है कि हजरत आदम के बाद हजरत नूह ने दोबारा काबतुल्लाह को तामीर किया, कोई हवाला नहीं। यह सच है कि हजरत नूह के ऊपर जब कौम पर तूफान आया, हजरत नूह की कौम पर सारी जमीन में एक तरह से पानी भर गया था, लेकिन काबतुल्लाह न था, न वो बर्बाद हुआ, न हजरत नूह ने उसकी तामीर की, इसलिए कि काबतुल्लाह की तामीर ही हजरत इब्राहिम के जमाने में हुई। और दूसरी बात जो इस काबतुल्लाह के बारे में मुस्तनद ज़राए से, सही दलाइल से मिलती है, वो ये कि काबतुल्लाह के सिलसिले में जब ये काबतुल्लाह बन गया, ये अरब के लोगों के लिए, अजम के लोग उसको जानते नहीं थे, लेकिन अरब के दुनिया के लोगों के लिए मरकज बन गया, इसलिए कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरोकार हजरत इस्माइल की औलाद ही अरब हैं, तो इन लोगों का ये मरकज बन गया। एक ऐसा मरकज के सारे अरब के लोग यहीं इसकी इज्जत करते थे और इसका हज किया करते थे। इसी कैफियत को देखकर अबरहा आप जानते हैं, हबशा का एक बादशाह, उस हबशा के बादशाह का गवर्नर यमन के इलाके में अबरहा था। अबरहा ये जो गवर्नर था, उसने देखा कि सारे लोग काबतुल्लाह की तरफ जाते हैं, और उसने ये देखा तो उसने कहा नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये इज्जत और एहतराम तो हमारी हुकूमत को नसीब होना चाहिए। उसने क्या किया, अपने इलाके में सनआ में एक घर तामीर करवाया और लोगों को हुक्म दिया काबतुल्लाह का हज ना करो, हमारे अपने इलाके में आके हज करो। लेकिन जाहिर बात है, एक अल्लाह का बनाया हुआ घर और अल्लाह के हुक्म से बनाया हुआ घर, अल्लाह ताला के नबी के हाथों बनाया हुआ घर, और जिसके लिए अल्लाह ताला ने लोगों के दिलों में मोहब्बत डाली हो, किसी इंसान के बनाए हुए घर को वो मुकाम कैसे मिल सकता है। जब उसने ये देखा कि लोग उसके अपने बनाए काबा की तरफ नहीं आ रहे, तो अबरहा ने लश्कर लेकर मक्के पे चढ़ाई की। उसका मकसद ये था कि वो काबतुल्लाह को गिरा देगा ताकि ये खत्म ही हो जाए, तो फिर लोग उसके अपने बनाए हुए काबा की तरफ आए। आप जानते हैं अल्लाह ताला ने अबाबील का लश्कर भेजकर हाथियों वाले उसके अपने लश्कर को तबाह बर्बाद कर दिया। वो दुनिया के ताकतवर तरीन जानवर पे सवार होकर आया, अल्लाह ने मामूली परिंदों के जरिए उसके लश्कर को तबाह बर्बाद कर दिया। काबतुल्लाह की तारीख में अबरहा का एक वाकया और मुस्तनद वाकया। तीसरी अहम बात जो इस काबतुल्लाह की तारीख में हम और आपको मिलती है, वो ये कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से पहले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वलादत होने वाली थी, उससे एक साल पहले यह वाकिया पेश आया कि मक्का के अंदर जबरदस्त सैलाब आया, बाज़ इलाकों में आग लग गई, उनमें से एक काबतुल्लाह का भी हिस्सा था, काबतुल्लाह को भी आग लग गई। एक तो सैलाब और दूसरी तरफ आग का लगना, इन हवादिस से गुजरने के बाद काबतुल्लाह की इमारत कमजोर हो गई। मक्के वालों ने क्या किया, कुरैश ने जमाने जाहिलियत में, अभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद चंद ही दिन गुजरे, अभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़कपन की उम्र में हैं, कि ये बात हादिये तय किया काबतुल्लाह की इमारत को तोड़कर दोबारा फिर से तामीर करेंगे ताकि मजबूत हो जाए। इसी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शिरकत फरमाई। अल्लाह के नबी छोटे से बच्चे थे, आप अपने दामन में पत्थर उठा उठा कर लाते थे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर सहाबा दीगर लोग मिलकर उसकी तामीर करते जाते थे। ये जो वाकिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में पेश आया, ये वाकिया काबतुल्लाह की तामीर का ये एक अहम वाकिया है जो तारीख में हम और आपको मिलता है। उसके बाद अगर काबतुल्लाह की तारीख में कोई बड़ा वाकिया और है, तो एक वाकिया ये है कि जब ये काबतुल्लाह कुरैश के लोग तामीर कर रहे थे, आज हम जो देखते हैं काबतुल्लाह मुरब्बा शक्ल में, चौकोर शक्ल में, लेकिन आप देखेंगे उसके साथ हतीम का इलाका, बैजवी शक्ल का एक इलाका, छोटी सी दीवार उठा दी गई है। असल काबतुल्लाह की तामीर हजरत इब्राहिम ने की थी, ये पूरा का पूरा काबा था, ये पूरा का पूरा काबा था, लेकिन मक्के वालों ने जब काबतुल्लाह की तामीर का इरादा किया तो ये ऐलान किया कि लोग इस पे पैसा दें, और पैसा सिर्फ हलाल का दें, हराम और नाजायज पैसा कोई ना दे। ये अल्लाह के घर की तामीर का मसला, नाजायज पैसा इसमें ना लगने पाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान फरमाई कि लोगों ने जो हलाल पैसा था दिया, लेकिन हलाल पैसा पूरी इमारत काबतुल्लाह का वो छोटा सा हिस्सा वो पूरा तामीर करने के लिए नाकाफी हो गया।
कुरैश ने क्या किया, छोटा सा हिस्सा घेर कर काबतुल्ला को चौकोर बना दिया और बकिया हिस्से को अलामत के तौर पे घेर कर छोड़ दिया, इसलिए कि उनके पास हलाल पैसा बाकी नहीं रह गया। सुभान अल्लाह, जमाने जाहिलियत के जाहिलों को इसका ख्याल था कि अल्लाह ताला का घर है तो नाजायज पैसे से तामीर नहीं होना चाहिए। और आज बनने वाली मस्जिदों में से कितनी ऐसी मस्जिदें हैं जिनके तामीर करने वाले बहुत से ऐसे ताजिर भी हैं, अवामुन्नास भी हैं, जिनको इसकी कोई परवाह नहीं है कि उनका पैसा हलाल का है कि हराम का है। जमाने जाहिलियत के जाहिल जिसका ख्याल रखते थे, आज के बहुत सारे पढ़े लिखे लोग, दीनदार लोग उसका ख्याल नहीं रख पाते। हुआ ये कि यह काबतुल्ला अल्लाह के नबी के जमाने में ऐसे ही था, पूरी तरह हजरत इब्राहिम की कायम करदा बुनियादों पर कायम नहीं था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर मुझे इस बात का डर ना होता कि तुम्हारी अपनी कौम के लोग अभी नए नए इस्लाम कबूल किए हैं, तो मैं दो काम करता। एक काम तो यह करता कि काबतुल्लाह को मुकम्मल हजरत इब्राहिम की बुनियादों पे बना देता, तामीर कर देता, और दूसरी चीज ये करता कि काबतुल्लाह का जो दरवाजा कुरैश की तामीर से पहले जमीन के बराबर लगा हुआ था, लेकिन अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी सवाबदीद के मुताबिक उसे ऊपर उठा दिया। अल्लाह के नबी ने कहा मैं उसका दरवाजा जमीन के बराबर ले आता, लेकिन चूंकि लोगों के दिल काबतुल्लाह से जुड़े हुए, अभी इस्लाम में नए नए दाखिल हुए, अब अगर मैं घर में तामीर में अगर तरमीम करूंगा बहुत सारे लोग फितने में मुब्तला हो सकते हैं, इसलिए मैं छोड़ देता हूं। इसीलिए काबतुल्लाह अल्लाह के नबी के जमाने में, खुलफाए राशिदीन के जमाने में उसी तरीके पे बाकी था जैसे कुरैश ने तामीर किया। हजरत इब्राहिम की जो इमारत थी, तामीर थी, उसके मुताबिक नहीं बना। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर का दौर आया मक्का में, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तकरीबन 64 हिजरी में, 64-65 हिजरी के लगभग का वाकिया, उनकी अपनी इमारत कायम हुई, उनकी अपनी हुकूमत उन्होंने कायम की। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने जो हालात उनके सामने गुजरे थे उसकी रोशनी में काबतुल्लाह की फिर से तामीर का इरादा किया। फिर से जब तामीर का इरादा किया तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने काम किया कि काबतुल्लाह को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियादों पे फिर से तामीर कर दिया। यानी पूरा वो चौकोर सिर्फ नहीं रह गया, वो हतीम का हिस्सा शामिल करके हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने उसे तामीर कर दिया। और साथ में काबतुल्लाह में दो दरवाजे बना दिए, काबतुल्लाह में दो दरवाजे बना दिए। एक दरवाजा जो हजरे अस्वद के बाद है, जहां आज भी नजर आता है, वो दरवाजा जमीन तक उतार के, दरवाजा नीचे और बिल्कुल उसके बिलमुकाबिल दूसरी तरफ भी दरवाजा हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने बना दिया ताकि कोई भी दाखिल होकर निकलना चाहे तो निकल सके। इसलिए कि काबतुल्लाह के बाहर का हिस्सा भी मस्जिद है और काबतुल्लाह का अंदरूनी हिस्सा भी इबादत का मस्जिद है। अल्लाह के नबी ने नमाज अंदर भी पढ़ी तो कहा मैं इसे लोगों के लिए आम कर दूंगा। हुआ क्या, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर को अल्लाह के नबी की यह बात मालूम थी कि लोग अभी नए नए इस्लाम कबूल किए, इसलिए मैं तब्दीली नहीं कर रहा हूं, लेकिन चूंकि अल्लाह के नबी के जमाने के बाद एक वक्फा गुजर गया, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने इसको तामीर कर दिया। लेकिन हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर के जमाने के फौरी बाद बनू उमैया ही में से अब्दुल मलिक इब्ने मरवान का जब दौर आया तो अब्दुल मलिक इब्ने मरवान को हज्जाज इब्ने यूसुफ ने लिख कर भेजा कि अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने काबतुल्लाह को बदल दिया। बाज़ मुहक्किकीन ने लिखा कि शायद उनको अल्लाह के नबी की हदीस मालूम नहीं थी, शायद अल्लाह के नबी की वो हदीस मालूम नहीं थी जो हजरत आयशा ने बयान की, जो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर के सामने थी। अब्दुल मलिक इब्ने मरवान ने कहा देखो काबतुल्लाह अल्लाह के नबी के जमाने में जैसा था वैसा वापस बना दो, काबतुल्लाह जैसे अल्लाह के नबी के जमाने में था वैसे वापस बना दो। तो हुआ ये कि जो हजरत इब्राहिम के तरीके पर दोबारा बना था, एक मरतबा फिर कुरैश के तरीके पर जैसे अल्लाह के नबी के जमाने में था वैसे बना दिया गया काबतुल्लाह और उसी अंदाज में रहा। अब उसके बाद बनू उमैया का दौर गुजर गया, अब्बासी खुलफा का दौर आया, हारून रशीद ने यह सारा मसला जब देखा और पता चला कि अल्लाह के नबी ने ख्वाहिश की थी कि मैं काबतुल्लाह को अल्लाह के हजरत इब्राहिम की बुनियादों पे तामीर कर दूंगा तो क्यों ना मैं फिर से उसे हजरत इब्राहिम की बुनियादों पे तामीर कर दूं और जैसे अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने तामीर किया था वैसे तामीर कर दूं। हारून रशीद ने इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैहि से मशवरा किया,
पूछा इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से आप क्या मशवरा देते हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने एक मशवरा दिया, कहा कि अमीरुल मोमिनीन मेरा मशवरा यह है जिस तरह अल्लाह के नबी ने जानते हुए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियादों पे नहीं है फिर भी अल्लाह के नबी ने छोड़ दिया था और अब इस वक्त उन्हीं बुनियादों पर हैं, मेरा मशवरा है कि आप भी वैसे ही छोड़ दें ताकि ये काबतुल्लाह हुक्मरानों के हाथ में खिलवाड़ ना बन जाए। एक आता है तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियादों पे कायम करता है और दूसरा आता है तो अल्लाह के नबी के ज़माने में जैसा था वैसे बनाना चाहता है। किसी को ये सही लगता है, किसी को वो सही लगता है, हर हुक्मरान आएगा और अपने अपने अंदाज में जो करेगा काबतुल्लाह लोगों के लिए तख्ते मश्क बन जाएगा। सुबहानअल्लाह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का ये जो मशवरा था ये तारीख में पत्थर की लकीर बन गया। वो दौर है, आज का दौर है, मुस्लिम हुक्मरान बहुत आए, बहुत सारी तरमीम उन्होंने की, अतराफ अकनाफ की मस्जिद की तामीर तौसी में भी बहुत काम किया। मौजूदा दौर में सऊदी हुकूमत जो पिछले तकरीबन 250-250 साल का अरसा देख रही, उन लोगों ने भी बहुत सारी तामीरात की, लेकिन काबतुल्लाह जो असल है उसको जैसा का वैसा बाकी रखा जैसे अल्लाह के नबी के जमाने में था और जैसे बनू उमैया के दौर में दोबारा वापस लौटा दिया गया था। हाजीने गिरामी, ये जो काबतुल्लाह इसे अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी खसूसियात अता की। मैंने कुरान की आयत पढ़कर बहुत मुख्तसर अंदाज में आपके सामने गिना दी, लेकिन एक खासियत और इसकी गिनाना जरूरी है। अल्लाह के नबी ने यह बात बयान फरमाई, ये काबतुल्लाह ऐसे ही आबाद रहेगा यहां तक के कियामत की निशानियों में से एक निशानी होगी कि एक आदमी हबशा से आएगा, टेढ़ी पिंडलियों वाला होगा। युखर्रिबुल काबता दुस्सबीकतैन मिनल हबशा, अल्लाह के नबी ने कहा, अहले इल्म ने कहा यह कुर्ब कियामत की निशानी, कियामत की निशानियों में से एक निशानी है कि कियामत के करीब हबशा से एक आदमी आएगा, वो टेढ़ी पिंडलियों वाला होगा और वो आदमी काबतुल्लाह को वीरान कर देगा, काबतुल्लाह को वीरान कर देगा। बाज़ रिवायतों में ये अल्फाज आए हैं कि उसके वीरान करने के बाद फिर कोई आबाद उसको नहीं करेगा। बाज़ अहले इल्म ने एक सही मुस्लिम की एक और रिवायत, एक और हदीस है, उसकी रोशनी में ये कहा कि ये उस वक्त होगा जब कियामत के करीब जमीन पर अल्लाह का नाम लेने वाले कोई बाकी नहीं रह जाएंगे। हाजी ने गिरामी, ये अलामत होगी कियामत की, ये निशानी होगी कियामत की, और ये निशानी आएगी मेहदी के आ जाने के बाद, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना आकर गुजर जाने के बाद ये निशानी आएगी दज्जाल के जमाने के बाद, काबतुल्लाह की वो वीरानी जिसके बाद वो आबाद नहीं होगा, वो कियामत की बड़ी कई निशानियों के गुजर जाने के बाद आएगा। यही बात दलाइल की रोशनी में ज्यादा सही लगती है। ये वो काबा है जिसे अल्लाह ने हजरत इब्राहिम के जमाने से कुर्ब कियामत तक लोगों के लिए मरकज की हैसियत दी, लोगों के लिए अल्लाह ताला ने मर्जा बनाया और इसका रुख करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। लेकिन मेरे भाइयों, इस तारीख से ज्यादा अहम यह है कि हम इस हकीकत को समझें कि यह काबतुल्लाह पत्थरों का एक घर है, यह काबतुल्लाह पत्थरों का एक घर है। अल्लाह ने उसे बाबरकत बनाया, अल्लाह ने उसे हिदायत की अलामत बनाया, अल्लाह ताला ने उसे अमन अमान की जमानत बनाया, अल्लाह ने उसके हज को फर्ज किया, वहां तक जाने को फर्ज करार दिया। लेकिन याद रखिएगा, उसमें असल चीज है अल्लाह ताला की बंदगी, अल्लाह का हुक्म। अगर अल्लाह ताला का हुक्म ना होता तो ये पत्थरों का सिर्फ एक घर होता। और आज भी अगर कोई आदमी उसे अल्लाह की बंदगी, अल्लाह की इबादत से अलग कर ले तो उसकी हैसियत पत्थर से ज्यादा कुछ नहीं हो सकती। क्यों? हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु, उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु आए, हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजर अस्वद का बोसा लिया। और हजर अस्वद न सिर्फ ये कि काबतुल्लाह का हिस्सा, अल्लाह के नबी ने यह बात बयान की है कि हजर अस्वद जन्नत से उतारा हुआ पत्थर है, अल्लाह के नबी ने कहा। न सिर्फ ये कि काबतुल्लाह का बल्कि जन्नत से उतारा हुआ पत्थर है, अल्लाह के नबी ने कहा। लेकिन उस पत्थर का बोसा लेते हुए हजरत उमर ने कहा था कि ऐ हजर अस्वद, इन्नी आलमो अन्ना का हजर, मैं जानता हूं कि तू एक पत्थर है, मैं जानता हूं कि तू एक पत्थर है। ला तन्फाउ वला तदुर, ना तू मुझे नफा दे सकता है, ना तू मेरा नुकसान कर सकता है, ना तू मेरा भला कर सकता है, ना मेरा तू कुछ बिगाड़ सकता है। अगर यह बात ना होती
कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि अल्लाह के नबी तुम्हारा बोसा ले रहे थे, मैं भी तुम्हारा बोसा नहीं लेता। हाज़रीने गिरामी, काबतुल्लाह की तरफ जाने वाले हुज्जाजे किराम या उसकी तरफ जाने का शौक रखने वाले हजरात और ख्वातीन, ये याद रखें, ये काबतुल्लाह पत्थरों की ये इमारत, असल तकद्दस अल्लाह की बंदगी में, असल तकद्दस अल्लाह ताला ने जो उसके साथ इबादतें जोड़ के रखी उसमें है, वरना पत्थर पत्थर है। इस मसले का आपको ख्याल रखना चाहिए। हमने ये देखा है, हमने ये देखा है, बहुत सारे हजरात ऐसे हजरे अस्वद को छूना बोसा देना ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है, ये होना चाहिए अगर मुमकिन हो। ऐसे ही रुकने यमानी को छूना अगर मुमकिन हो ये भी सुन्नत है। लेकिन इसके अलावा बकिया सारे काबतुल्लाह के पत्थर को ऐसी बरकत का जरिया समझना कि पत्थर से गोया बरकत हासिल कर रहे, ये गलत है। इस मसले को याद रखें। बहुत सारे लोग हैं जो पत्थरों का यूं समझिए एहतराम पत्थरों का कर रहे हैं, इबादत से ज्यादा पत्थरों को चूमने में दिलचस्पी लोगों को रहती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद, अल्लाह के नबी के जमाने के बाद हजरत मुआविया के दौर, हजरत मुआविया आए, उन्होंने क्या किया, इन दो रुकन को, हजर रुकने यमानी रुकने हजर के अलावा वो दो जो बकिया अरकान है उसको भी छुआ और कहा काबतुल्लाह का कोई हिस्सा ऐसा नहीं जिसको छोड़ा जा सकता है। हजरत मुआविया ने कहा काबतुल्लाह का कोई हिस्सा ऐसा नहीं जिसको छोड़ा जा सकता है। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने उनके जवाब में कहा अल्लाह के नबी की सुन्नत पैरवी के ज्यादा लायक है और अल्लाह के नबी ने चार कोनों को नहीं छुआ था, सिर्फ दो कोनों का अल्लाह के नबी ने इस्तेलाम किया था, लिहाजा दो कोनों का ही इस्तेलाम होना चाहिए, छूना चाहिए। आपको मैं बताऊं, अल्लाह तबारक व तआला ने बैतुल मक़दिस से पहले मस्जिद हराम को तामीर कर किया, मस्जिद हराम को सबसे ज्यादा अफजल करार दिया, लेकिन आप जानते हैं नमाज फर्ज हुई तो पहला क़िबला बैतुल मक़दिस को करार दिया गया, हालांकि वो दूसरे नंबर पर है, जैसे तफसील में जिक्र कर चुका हूं, हालांकि वो दूसरे नंबर पर है, लेकिन अल्लाह ताला ने इब्तिदा में काबतुल्लाह के बजाय बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करने का हुक्म दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, काबतुल्लाह के पीछे से ऐसे नमाज पढ़ते थे जब तक मक्का में रहे कि काबतुल्लाह भी आपके सामने रहे और बैतुल मक़दिस की तरफ भी रुख हो जाए। लेकिन मदीना हिजरत करके आए अल्लाह के नबी तो मंजर अब बदल गया, आप बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करते हैं काबतुल्लाह पीछे हो जाता है, अब वो काम नहीं कर सकते। 17 महीनों तक अल्लाह ने बैतुल मक़दिस ही को क़िबला बाकी रखा, उसके बाद फिर बैतुल मक़दिस से फेर कर अल्लाह ताला ने काबतुल्लाह की तरफ रुख करने का हुक्म दिया। इसके पीछे हिकमत क्या थी अव्वल आखिर अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन बाद अहले इल्म ने अपने तौर पर एक हिकमत समझाई, वो ये कि ये जो काबतुल्लाह जो अल्लाह की इबादत का मरकज था उसका तकद्दस और एहतराम तौहीद की वजह से था, उसका तकद्दस इसलिए था कि यहां अल्लाह की इबादत हो। लेकिन मुशरिकीन मक्का ने क्या किया था, तौहीद को भुला दिया था, बुतों को लाके काबतुल्लाह में रख लिया था, लेकिन वो जो इबारत है पत्थरों की इमारत उसके तकद्दस के कायल थे। अल्लाह ताला ने उन मुशरिकीन के दिलों से वो पत्थरों की मोहब्बत निकालने के लिए अल्लाह ने क़िबले को इब्तिदा में काबतुल्लाह की तरफ रखने के बजाय बैतुल मक़दिस की तरफ रखा, अल्लाह ने बैतुल मक़दिस की तरफ रखा। इसमें मुशरिकीन मक्का के भी दिलों से वो बात निकालनी थी कि असल तकद्दस पत्थरों का नहीं, असल तकद्दस अल्लाह ताला की बंदगी का है, अल्लाह ताला की इबादत का है। इसीलिए भाइयों, जो हजरात और ख्वातीन हज में जाते हैं, उमरे में जाते हैं, काबतुल्लाह का तवाफ कीजिए, वलयतवफू बिलबैतिल अतीक, उस पुराने घर का तवाफ करें, अल्लाह ताला ने इसका हुक्म दिया है, यकीनन करें, वो इबादत है, वो फजीलत है, वो अल्लाह ताला के तकर्रुब का मुकाम है, बड़ा मुकद्दस मुकाम है। लेकिन पत्थरों के तकद्दस और पत्थरों के एहतराम से ज्यादा मसला याद रखी, ये अल्लाह ताला की इबादत का मसला, ये मसला अल्लाह की इबादत का है, असल रूह अल्लाह ताला की इबादत वाली है। बहुत सारे लोग ये काम करते हैं, आपने देखा होगा, आपने देखा होगा काबतुल्लाह पे ले जाते हैं, अपना एहराम रगड़ रगड़ के लाते हैं, बहुत सारे लोग जाते हैं काबतुल्लाह के गिलाफ पर रगड़ रगड़ के बहुत सारी चीजें अपने साथ, अपनी दस्ती, अपना रूमाल, अख़वातीन अपनी ओढ़नी, अपना हिजाब, कुछ भी करके लाते हैं। हाजी ने गिरामी, ये सब वो बातें हैं जिनके इस्लाम ने हमें हुक्म नहीं दिया। काबतुल्लाह की तादीम दिल में रखी है, एहतराम अल्लाह ने उसे मुकद्दस मोहतरम करार दिया, मोहतरम मानी है, लेकिन वहां जाइए तो इबादत के मकसद से जाइए और जाने से पहले यह सीख कर जाइए कि वहां क्या करना है और क्या नहीं करना। ऐसा नहीं कि कोई मुकद्दस मान लिए अब जिसके दिल में जो चाहा वो कर रहा है, यह अंदाज गलत है। हाजी ने गिरामी, काबतुल्लाह से मुताल्लिक ये कुछ बातें थी,
ایک تاریخی حوالے سے کچھ باتیں اور دوسری بات یہ کہ ہم اور آپ کا رویہ اس گھر کے ساتھ کیسی تعظیم کا، کیسے احترام کا اور عبادت کرتے ہوئے کیسے ہونا چاہیے. اللہ کا حکم ہے ہم اسی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، اللہ کا حکم ہے ہم اس کا طواف کرتے ہیں، اللہ کا حکم ہے موقع ملتا ہے تو ہم چھوتے بھی ہیں، بوسا بھی لیتے ہیں جہاں چھونے کا حکم ہے، جہاں بوسا لینے کا حکم ہے. لیکن اس سے آگے بڑھ کر ہم پتھروں کی تعظیم کرنے والے وہ لوگ نہیں بن جاتے جن لوگوں کے پاس عبادت کا یہ حصہ غائب ہو جائے اور حسی اور ظاہری جو پتھر ہیں ان کے پیچھے لوگ بہت زیادہ تقدس کے جذبے کے ساتھ دوڑنے والے ہو جائیں. کتاب و سنت کی یہ جو تعلیمات، ان تعلیمات کو ذہن میں رکھ کر عبادت کرنے کی کوشش کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کعبۃ اللہ کی اس عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنی بندگی انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. جو حضرات حج بیت اللہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے حج کو حج مبرور بنا دے، اللہ تعالیٰ ان کے حج کو قبول فرما لے، اور جو لوگ اس سے پہلے جا چکے ہیں لوٹ آئے اللہ ان سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے، اور جو حضرات اب تک نصیب نہیں کر سکیں اللہ سب کے نصیب میں کعبۃ اللہ کی زیارت، مسجد حرام کی زیارت، حج بیت اللہ اور عمرے کی توفیق اللہ تعالیٰ لکھ دے. اللہ ہم اور آپ کو عبادتوں کی توفیق عطا فرمائے، جو عبادتیں ہم اور آپ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اسے قبول فرما لے. اور جب تک ہم اور آپ دنیا میں ہیں، جب تک ہم اور آپ دنیا میں ہیں اللہ ہم اور آپ کو ایمان کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.